हेलो दोस्तों। आज हम बात करेंगे खर्राटों की और जानेंगे कि क्या है इसके कारण, लक्षण व उपाय। अक्सर हम खर्राटों की समस्याओं की वजह से एम्बैरेस्ड या यूँ कहें तो शर्मिंदा हो जाते हैं और कभी-कभी तो लोगों के गुस्सों का सामना भी करना पड़ता है। आइए हम आपको बताते हैं कि हम इससे कैसे निजात पा सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इनके प्रमुख लक्षण और कारणों की। खर्राटे की आवाज़ तब पैदा होती है जब हवा का बहाव गले की त्वचा में स्थित ऊतकों में कंपन पैदा कर देता है। खर्राटे सांस अंदर लेते समय आते हैं। खर्राटों की आवाज़ नाक या मुंह कहीं से भी आ सकती है। ये आवाज़ सोने के बाद किसी समय शुरू या बंद हो सकती है। अधिकांश लोग सोते समय कभी ना कभी खर्राटे ले ही लेते हैं। ज़्यादातर पुरुषों में खर्राटे मारने की प्रक्रिया सामान्य मानी जाती है। आमतौर पर खर्राटों की समस्या का कारण आनुवंशिक होता है। यदि परिवार का एक सदस्य खर्राटे मारता है तो अन्य सदस्यों को ये समस्या होने की अधिक संभावना होती है। उम्र बढ़ने के साथ साथ खर्राटे सामान्य रूप से होने लग जाते हैं। लगभग 40% वयस्क पुरुष और 24% वयस्क महिलाओं में खर्राटों की समस्या देखी जाती है। पीठ के बल सोने से खर्राटे आने की समस्या अधिक हो जाती है। शराब और अन्य नशीले पदार्थों का सेवन करने से गले की मांसपेशियां ढीली या शिथिल हो जाती हैं। इससे भी खर्राटे आने लग जाते हैं। जुकाम या अन्य एलर्जी का कारण बलगम का जमाव भी खर्राटों का कारण बन जाता है। खर्राटे की आवाज़ बहुत अधिक हो सकती है या यहाँ तक कि खुद खर्राटे मारने वाला व्यक्ति उनसे जाग सकता है। अधिकांश मामलों में लोगों को खुद पता नहीं होता कि वे खर्राटे भर रहे हैं। हल्के खर्राटे नींद में कोई बाधा नहीं डालते। ज़्यादा तेज खर्राटों का कारण शरीर में काफ़ी समस्याएं हो सकती हैं, जैसे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जिसका मतलब होता है नींद और सांस लेने में बाधा, नींद में कमी। इन समस्याओं के अलावा खर्राटे कई प्रकार की बीमारियों के भी जोखिम पैदा कर देते हैं, जैसे हृदय रोग, स्ट्रोक, डायबिटीज और अन्य प्रकार की बीमारियां। खर्राटों का शारीरिक बनावट से कोई लेना देना नहीं होता। अक्सर हमें लगता है कि ऊंचे खर्राटे एक मोटी गर्दन वाला व्यक्ति ही मार सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि एक छोटा और पतला आदमी भी उतने ही ऊंचे खर्राटे भर सकता है। सामान्य रूप से जैसे उम्र और वजन बढ़ता जाता है, खर्राटे मारने की संभावनाएं भी बढ़ती जाती हैं। इनके कारणों की अगर हम बात करें तो आमतौर पे जब मुंह और नाक के अंदर से निकलने वाला रास्ता रुक जाता है या कम हो जाता है, तब खर्राटे की स्थिति पैदा होने लग जाती है। और अगर हम इसके मुख्य कारणों में बात करें तो नाक के वायुमार्ग में रुकावट। कुछ लोगों को खर्राटे सर्दी के दिनों में या साइनस में संक्रमण के दौरान होती है। नाक में विकृति होना, जैसे सेप्टम, नाक के रास्ते को दो भागों में बांटने वाली दीवार का टेढ़ापन या नाक के अंदर निकले छोटे छोटे कणों के कारण वायु मार्ग अवरुद्ध हो जाने से हो सकती है। मांसपेशियों की कमजोरी भी इसकी प्रमुख लक्षण है। इसके अलावा अधिक अल्कोहल सेवन या नींद की गोलियों लेने के कारण भी खर्राटे की संभावना बढ़ जाती है। गले के ऊतकों में भारीपन होना भी इसका एक प्रमुख कारण माना जाता है, जो कि अक्सर मोटापे के कारण होता है। कई बार वे बच्चे जिनके टॉन्सिल्स या एंडिनोइड्स का आकार बड़ा हो जाता है, उनको भी खर्राटे मारने की परेशानियां होने लगती हैं। पैलेट या यूव्यूला का आकार बढ़ना, हमारे गले के बीच में लटक रहा ऊतक को यूव्यूला या टिश्यू कहते हैं। यूव्यूला या तलुए का आकार बढ़ जाना से भी खर्राटे बढ़ जाते हैं। आइए जिक्र करते हैं कुछ टिप्स का, जिनको अपना के हम और आप इससे छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले तो आपको अपना वजन नियंत्रित करना चाहिए। एक्स्ट्रा फैट की वजह से आपके गले के आसपास इकट्ठी चर्बी, जिससे खर्राटों की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, उनको कम करना चाहिए। एक तरफ मुंह करके सोना चाहिए। खर्राटे मारना सोने के तरीके पर भी निर्भर करता है। पीठ के बल सोने से जीभ पीछे की तरफ सरक जाती है। इससे वायुमार्ग संकुचित हो जाता है और हवा अवरुद्ध हो जाती है। इसलिए हमें अपने सोने के तरीके को बदलना चाहिए। नेजल स्ट्रिप्स। नेजल स्ट्रिप्स एक चिपकने वाली पट्टी होती है जिसको नाक के ऊपर दोनों हिस्सों में लगाया जाता है। नेजल स्ट्रिप्स की मदद से नाक के अंदर की जगह खुल जाती है और हवा में कोई रुकावट नहीं आती। इसको खर्राटों पर नियंत्रण पाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि ज़रूरी है कि अल्कोहल और अन्य नशीली दवाओं का सेवन करने से बचें। के कम से कम 2 घंटे पहले कोई भी शराब या अन्य सोडा पेय पदार्थ को ना पिएं और डॉक्टर को उसके बाद के अनुभव के बारे में बताएं। शराब व अन्य नशीले पदार्थ तंत्रिका तंत्र पर दबाव डालते हैं, जिससे कारण मांसपेशियां फैलने लग जाती हैं। इनमें शामिल गले के ऊतक भी फैलने लग जाते हैं और खर्राटे आने का कारण बनते हैं।
धूम्रपान में कमी खर्राटे होने के कारणों को भी कम कर देता है। इसके अलावा धूम्रपान छोड़ दें कि इसके अन्य भी फायदे होते हैं। और पर्याप्त नींद लें। वयस्कों को कम से कम 7 से 8 घंटे की नींद लेनी चाहिए। बच्चों के लिए पर्याप्त नींद की मात्रा भी उनकी उम्र के साथ बदलती रहती है। प्री स्कूलिंग बच्चे की उम्र को 7 से 12 घंटे तक सोना चाहिए। स्कूल उम्र के बच्चों को कम से कम 10 घंटे की नींद लेनी चाहिए। हालांकि इसके इलाज में अगर आप मेडिकल साइंस की बात करें तो सर्जरी भी आती है। खर्राटों का इलाज वैसे तो सामान्य तरीकों से ही कर दिया जाता है, लेकिन समस्या अगर गंभीर हो, जैसे सांस लेने में कठिनाई, तो सर्जरी का भी ज़रूरत पड़ सकता है। नीचे इस समस्या के प्रयोग में की जाने वाली कुछ विधियों के बारे में बताया गया है। हम यहाँ जिक्र करेंगे कि कौन कौन सी सर्जरियाँ खर्राटों को बंद करने में और इनको परमानेंटली रिमूव करने में उपयोग में लाई जाती हैं। कॉन्टीन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया से होने वाले खर्राटों की समस्या में अक्सर इसी विधि का प्रयोग किया जाता है। फिर आती है पैलेटल इम्पेलेट्स सर्जरी। इस प्रक्रिया को पिल्लर यानी स्तंभ प्रक्रिया के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें डॉक्टर नरम तालू में पॉलिस्टर की कुछ तारें इंजेक्ट कर देते हैं, जिससे तालू थोड़ा कठोर हो जाता है और लटकता नहीं। ट्रेडिशनल सर्जरी, इस प्रक्रिया को यूविलोपैटोफेरिग्लोप्लास्टी भी कहा जाता है। इस सर्जरी के दौरान मरीज को बेहोशी की दवा दी जाती है। सर्जरी के दौरान डॉक्टर गले के ऊतकों को ट्रिम करके उनको टाइट कर देते हैं। लेजर सर्जरी, ये खर्राटे के इलाज के लिए एक आउट पेशेंट सर्जरी होती है। इसमें डॉक्टर एक छोटे लेज़र बीम की वजह से पैलेट के अतिरिक्त ऊतकों को हटाते हैं, जिससे हवा को जाने का रास्ता मिल सके। आइए अब जिक्र करते हैं इसके सबसे अचूक व घरेलू नुस्खे की, जो पूरी तरीके से असरदार व आजमाया हुआ है। आपको हम एक जूस की विधि बताते हैं, जिसको तैयार करने के लिए आपको ज़रूरत होगी 2 सेब, 2 गाजर, 1/4 लेमन और 1 ताज़ा अदरक का टुकड़ा। आप इनको साथ लेकर फूड प्रोसेसर या मिक्सर जूसर में डालकर इसका जूस तैयार कर लें और रोज़ाना 1 या 2 घंटे पहले सोने से पहले इसका सेवन करें। मूलतः सेब, गाजर व नींबू विटामिन सी के बड़े स्रोतों में से एक हैं। वो गले एवं श्वास नली में मौजूद म्यूकस यानी कफ, पित्त व कंजेशन आदि को साफ कर देते हैं और आपको स्वस्थ व आरामदायक नींद प्रदान करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट दें, ताकि हमें आपका फीडबैक मिल सके। तब तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद।